Victory belongs to us. 20 किल के साथ दूसरा चिकन डिनर देख रहे हो बहन को। 3 बंदे बचे थे, इसे एक को और कह रहा था मैं कि रुक जा पीछे से मैं मार दूंगा, लेकिन वो माना नहीं, वो प्रो प्लेयर बन रहा था, बंदों ने उसे चटका दिया। देखते बंदे कितने मारते हमने सबने मिलके। 20 मैंने मारे, 3 और 4 इन दोनों ने मारे, और 3 4 मारे इन्होंने। गाइस देख लो नमन।